इस प्रोसेस से बेबी को हम उसके कफ में रिलीफ दिलवाते हैं, क्योंकि हम बेबी को कुछ फिक्स विक्स लगा नहीं सकते हैं और बेबी इस तरह स्टीम देगा, क्योंकि बेबी बार बार जब ज़्यादा कफ होता है तो जब वो दूध उलटता है उस दूध में कफ निकलता है, और या फिर स्टूल के थ्रू जब आप स्टीम दिलाएंगे तो स्टूल के थ्रू उसका कफ बाहर आएगा। याद रहे, पंखा ना चलाएं बिल्कुल भी, और बहुत सावधानी पूर्वक 2 जनों की उपस्थिति में ही आप बच्चे को स्टीम दिलाएं, जो बहुत जानकारी के साथ और दूरी बनाते हुए बेबी को स्टीम दिलाएं, जिससे बेबी को राहत मिलेगी। और ध्यान रहे, ज़्यादा तेज़ स्टीम पानी ना हो, क्योंकि ज़्यादा तेज़ भाप निकलेगी तो बेबी की स्किन डैमेज होने का भी खतरा रहता है। और पानी से दूरी बनाए रखें और बच्चे को इस तरह से पकड़ें सावधानी पूर्वक कि वो कंफर्टेबली स्टीम लेते हुए ये पूरी प्रक्रिया को पूरी कर सके।